ओके गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो गाइस आज मैं अपना जो नया हेडफोन्स आया है तो उसकी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। तो मेरा जो पुराना हेडफोन था वो खराब हो गया था, तो मैंने एक नया गेमिंग हेडफोन मंगा लिया है एंड आज ही सुबह वो आके पहुंचा है। तो मैं तो बड़ा ही एक्साइटेड हूँ इसकी हेडफोन को चला के देखने को एंड इसको पहले छूने को। यार इतना एक्साइटेड हूँ मैं। सो पहले आप लोग देख सकते हो आप स्क्रीन में इसके स्पेसिफिक्स क्या है, और अमेजोन पे अच्छा डील में मिल रहा था तो मैंने खरीद लिया है। तो इसको ओपन करते हैं गाइस। भाई ये घुस भी रहा है यार, ये सीजर। अरे घुस जा। ओके गाइस, घुस चुका है और बहुत जल्द ये खुलने भी वाला है। तो गाइस मैं एक चीज़ और बता देता हूँ, ये खुलने के अंदर गाइस आपको गाइस इस वीडियो को करना है लाइक एंड गाइस इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है, क्योंकि एंड में मेरे कुछ इन्फॉर्मेशन भी देना है। तो गाइस प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा। सो ओके गाइस, अभी अनबॉक्सिंग पे आते हैं। तो ये खुल चुका है। ओके सो भाई, अरे यार साइड से अभी भी खुला बंद है भाई, पूरा खोलना पड़ेगा भाई, बहुत मेहनत लग रही है यार। इंडियन स्टाइल में खोलूँ तो इसको चीर फाड़ करके भी खोल सकता हूँ, बट गाइस अगर ख़राब निकला तो उसके बाद इसको रिटर्न करना है तो प्रॉब्लम हो जाएगी, आप लोग को पता ही है। चलो ओके, साइड से खुल चुका है, एक साइड से, दूसरे साइड से इसको खुलता है। गाइस सच बताऊँ गाइस, मैं बहुत ही इम्पेशेंट बन रहा हूँ, तो मेरे को नए चीज़ें आते हैं, मतलब बहुत एक्साइटमेंट रहता है चीज़ें को खोल के देखने का। एंड गाइस ये वीडियो बनाते हुए मेरे को बहुत ही एक्साइटमेंट है, क्योंकि ये मेरा पहला गेमिंग हेडफोन है तो और भी एक्साइटमेंट है। एंड गाइस इसमें बहुत सारे टिप लगाए हुए हैं भाई, इतना गुस्सा, मेरे को थोड़ा गुस्सा भी आ रहा है गाइस। इसको फाड़ डालेगा मैं, इस डब्बे को इतना गुस्सा आ रहा है मेरे को, पर मैं क्या करूं, फाड़ नहीं सकता हूँ, इसको खोलना ही पड़ेगा आराम से। ओके अब इसे उस ओर से खोलेंगे एंड ये बॉक्स खुल जाएगा। ओके ओके, खुल रहा है, खुल रहा है, खुल रहा है। एंड यस गाइस, आई एम गोइंग टू ओपन माई न्यू हेडफोन्स। आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर इट। अरे खुल जाना, अभी भी नहीं खुल रहा था। ओके गाइस, मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ मेरे नए हेडफोन्स के लिए। ओ गाइस चलो चलो निकालते हूँ गाइस, आप लोग के सामने दिखेंगे एंड इसको पहले चला के भी दिखेंगे, क्योंकि RGB हेडफोन्स मैंने मंगाया है। ओके ओके ओके, निकला। ओ गाइस क्या ही लग रहा है यार, क्या ही लग रहा है यार। गाइस पहला गेमिंग हेडफोन है तो बहुत एक्साइटमेंट है इस हेडफोन को देख के। मेरा पहला RGB हेडफोन्स भी है, क्योंकि मैंने इससे पहले कभी भी RGB हेडफोन्स नहीं चलाए थे एंड ये मेरा पहला हेडफोन है, तो मुझे गेमिंग हेडफोन है तो मुझे बहुत ही एक्साइटमेंट है। ओके इसको चला के देखते हैं गाइस कैसा चल रहा है, सब सही है या कुछ प्रॉब्लम है इसमें। ओके इसको फिट कर देता हूँ मैं नीचे। ओके गाइस, लाइट आ चुका है हेडफोन्स में एंड यू कैन सी इट, लाइट बहुत ही मस्त दिख रहा है एंड ये लाइट चेंज भी होना चाहिए, मेरे हमसे तो चेंज हो रहा है। हाँ गाइस लाइट भी चेंज हो रहा है एंड इसके वाह, इसके मुंह के स्पीकर पे भी लाइट है यार। ऑडियो भी अच्छा, मेरे कान से तो ऑडियो भी अच्छा आना चाहिए। ओके लाइट चेंज हो रहा है यार, बड़े ही मस्त लग रहा है यार, लाइट बहुत मस्त लग रहा है। सो गाइज अभी मैं आप लोग को जो इन्फॉर्मेशन बताने वाला था उसके बारे में बात कर रहा हूँ। तो गाइज इन्फॉर्मेशन ये है कि गाइज मेरा अभी अभी कुछ दिनों तक मेरा एग्ज़ाम्स है, तो मैं एग्ज़ाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहा था एंड नए वीडियोस में अपलोड नहीं किया था। तो गाइज मैंने एक नया वीडियो अपलोड मतलब कि रेडी रखा है, PUBG का वीडियो है, पर गाइज PUBG बैन हो गया था तो मैं वो वीडियो और अपलोड नहीं कर पाया था। सो उसके बाद मैं कुछ प्लान कर रहा था, तो एंड देन एग्ज़ाम्स थे तो उसके चक्कर में सब बिगड़ गया था। तो अब मैं वो PUBG वाला वीडियो अपलोड कर दूँगा। PUBG का जो गन लाइब्रेरी मोड था उस पर ऊपर मैंने वीडियो बनाया था, तो मॉन्टेज था वो मैं अपलोड कर दूँगा। और आप लोग को मैं लगता है कि गाइस मैं अभी वीकली वीडियोस अपलोड करने की कोशिश करूँगा कि वीक में एक वीडियो तो मैं अपलोड करूँ। एंड गाइस बात और एक है कि मैं GTA 5 भी खेलना चाहता हूँ, तो GTA 5 को मैं सोच रहा हूँ सीरीज़ शुरू करूँ ऑफलाइन मोड में, जो उसके सारे गेम मिशन से उनको कंप्लीट करेंगे GTA 5 में। तो आप लोग कमेंट्स में मेरे को बताओ कि मैं शुरू करूं कि नहीं करूं। जो आप लोग बोलोगे तो मैं करूंगा। एंड गाइस जस्ट यही बातें करनी थी आपसे। एंड यस, प्रिंस ऑफ पर्शिया सैंड्स ऑफ टाइम का सीरीज़ में कंप्लीट कर चुका हूँ एंड प्रिंस ऑफ पर्शिया वॉरियर विदिन अभी मैं खेल रहा हूँ, तो उसका सीरीज़ भी मैं बहुत जल्द कंप्लीट कर दूँगा। सो स्टिल देन गाइस, आप लोग को वीडियो करना है लाइक, चैनल करना सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को ऑल नोटिफिकेशन पे करना है।
नेक्स्ट वीडियो जब भी आएगा आपको सीधा नोटिफिकेशन आए, इसकी वजह से। सो मिलता हूँ गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय गाइस।